मित्तू एक जीवंत तोता घने जंगल से उड़ता है। उसका रंगीन पंख हरे चंदवा के विपरीत है। मित्तू झपटा एक चौंके हुए बंदर से एक केला छीनता है। फिर साहसी तोते ने चरते हुए हिरण से घास का एक तिनका उखाड़ा। जंगल के हृदय में मिट्ठू एक शेर को अपने शिकार पर दावत करते हुए देखता है। मिट्ठू शेर के पास जाता है। भूख से प्रेरित होकर उसका भोजन चुराने के लिए शेर खाना जारी रखता है। शेर गुस्से से दहाड़ता है। उसकी आवाज जंगल को हिला देती है। चौंक कर मैं डर से भाग जाता हूँ। चोरी के सभी विचारों को त्याग देता हूँ। मैं कसम खाता हूँ कि मैं फिर कभी किसी से खाना चुराने की कोशिश नहीं करूंगा।